Hey guys, welcome back to my channel. So guys, I was sitting here and thinking about new ideas, what type of video I'm going to make, and you know what I see? Let me show you. Guys, it's December 4th and it's raining outside. Yeah guys, I'm not joking. It's literally raining outside. I'll show you, wait. सो गाइस ये देखिए बारिश वापस स्टार्ट हो चुकी है। मैं बाहर जाके दिखाता हूँ आपको। ये देखिए गाइस। सो गाइस, अभी मैं मेरे फ्लैट की टेरेस के ऊपर हूँ और मैं आपको यहाँ से नज़ारा दिखाऊंगा। ये वेदर का इफेक्ट देखिए गाइस ये, और अभी बारिश तो अभी चालू ही है गाइस। देखते कब तक ऐसा रहता है। और यहाँ पे काफ़ी ठंड भी है। ये विंटर का सीज़न है, तो बारिश है। ओह माय गॉड।